हेलो दोस्तों। तो स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल ओम डार्क हिस्ट्री पर। आज हम एक ऐसी जगह पर आ चुके हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा हॉन्टेड है। जानवरों की आवाज़ें आ रही और यहाँ पर बोला जाता है किसी के रोने की आवाज़ें आती है। जानवरों की आवाज़ें आ रही लगातार इधर से। गाँव वालों ने बस इतना ही बताया था कि यहाँ पर कोई नाइट में कोई नहीं आता है और इधर दिन में भी आवाज़ें आती है और नाइट में भी आती है। तो देखते हैं क्या है इधर, सब कुछ क्लियर करेंगे। जो भी होगा कैमरे में कैद होगा। लगातार इधर से जानवरों की आवाज़ें आ रही। वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। लोकेशन बता देता हूँ मैं। ये लोकेशन हॉन्टेड जंगल के नाम से भी जानी जाती है। इधर से आवाज़ें आ रही। हाँ, क्या चीज है? कोई है? लाइट करके दिखा देता हूँ। ओह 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 ओह, क्या चीज है ये? ओह ओह, पीछे से भी। ओह ओह, कौन हो? कौन हो उधर? ये क्या चीज है? कौन हो? देखते हैं। ओह, कौन है? ओह, कौन हो? कौन हो? ये आवाज सब कैमरे में रिकॉर्ड हो रही क्योंकि ओह, क्या चीज है ऐसी? थोड़ा कैमरे को इधर ही से आवाजें आ रही थी। पता नहीं ऐसी क्या चीज है। कौन है? ऐसा क्यों लग रहा है गाइस? ओए, पीछा कर रहा हूँ। ओह ओ भाई, स्टैंड को यहाँ लगाता हूँ। ऐसी क्या चीज हो सकती है? ओह ओह,
चीज क्या है क्या? यहीं से आवाज आ रही है। कौन है? ओ भाई, ऐसी क्या चीज हो सकती है? ओ दोस्तों, आवाज बिल्कुल रुक चुकी है। कैमरे में साफ रिकॉर्ड होगी वो आवाज। जानवरों की आवाज आ रही है। ओ ओ ओ ओ भाई, जस्ट कैमरे के पीछे है। ओ, कौन है? कौन है? कौन है पीछे? कौन है? ओ ओ भाई, इधर से निकलना चाहिए। तो चीज क्या है भाई? तो, बिल्कुल आवाज रुक चुकी है। कुत्तों की भौंकने की आवाज आ रही, बाकी कोई साउंड ऐसा नहीं हुआ आ रहा हो। बहुत ही खतरनाक लोकेशन है। ओ ओ ओ ओ निकलता, वीडियो बंद कर रहा हूँ। ओ क्या चीज है? ओ ओ ओ ओ, ओ